छत पे आज दिन में कपड़े धोए जो हमने वीडियो डाली थी सुबह, उसका वेट करेंगे। छत पे कपड़े रखे हुए हैं, उनको लेके आती हूँ और आपको छत का व्यू दिखाती हूँ। आज शाम को बादल लगे हुए हैं, मौसम अच्छा है, तो देखते हैं फल होता है शाम का। देखो मेरे पीछे मौसम इतना अच्छा हो रखा है, आज छत पे नज़ारा इस तरह का है। कुछ आप ऊपर देख सकते हैं, बादल लगे हुए हैं। मैं आपको जूम करके दिखाती हूँ, जूम नहीं हुआ, एक मिनट रुकिए। ये देखो मेरे पीछे पेड़ कितने सुंदर लग रहे हैं, हरे हरे पेड़। ये मम्मी की मेहनत है, नए नए पेड़ लगाती रहती है, मैं मम्मी के साथ हेल्प करती रहती हूँ, कुछ बीज बो देती हूँ। अभी मैंने ऑनलाइन तीन तरह के बीज मंगाए थे फूलों के, वो मैंने लगाए हुए हैं यहाँ पे। उनके छोटे छोटे पेड़ हो गए हैं, मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखो ये छोटे छोटे पेड़ हुए हैं। अब ये पौधे एक महीने के अंदर अंदर बड़े हो जाएंगे। मैंने यहाँ पर टमाटर का पेड़ लगाया था, देखो इसका पेड़ ये रहा। टमाटर का पेड़ भी हो गया थोड़ा सा बड़ा, ये भी एक महीने में फल देने लग जाएगा। ऐसे ही दो बीज और मंगाए थे मैंने, रजनीगंधा और एक जीनिया का, वो मैंने अभी लगाया नहीं है, वो भी लगाऊंगी क्योंकि बारिश हो रही है और वो भी एक दो हफ्ते में छोटे छोटे पेड़ पौधे उग ही जाएंगे उसके। ये देखो हमारे छत पर इस तरह के फूल हैं, ये इस तरह के फूल, तुलसी के दो तीन पौधे हैं और छत का नज़ारा कुछ इस तरह का है, हरियाली चारों तरफ। मेरा चेहरा इस हरियाली में और भी ग्लो कर रहा है, देख सकते हैं आप। ये स्टडी रूम ऐसा हो गया सफाई करने के बाद, कुछ इस तरह दिख रहा है। अभी भी लाइब्रेरी वगैरह वैसी ही है, सोचेंगे उसका कुछ बाद में। और ये मैं छत से नीचे जाते हुए कपड़ों के साथ, मौसम अच्छा था और छत के दर्शन हो गए। हम नीचे चल के बच्चों के साथ कुछ खेल और थोड़ा सा उनका ख्याल रखते हैं। और ये मैं शीशे के सामने अपने बाल देखती हुई, मुझे ऐसे बैक साइड में शीशे से देखना अपने बालों को बहुत अच्छा लगता है, मुझे अपने बालों की लेंथ पता चलती है, प्लस बैक साइड से किस तरह का व्यू आ रहा है मेरा वो भी पता चलता है। ये बहुत अच्छी तरकीब सिखाई है जिसने भी सिखाई मुझे। और ये मेरे बाल इतने लंबे नहीं थे, इससे ज़्यादा लंबे थे, थोड़ा छोटे हो गए। अब चलते हैं नीचे बच्चों के साथ, भागा दौड़ी छोटा मोटा खेल और उनका मनोरंजन किया जाए। शिवांश, शिवांश आजा, आजा मौसी पास, बनो लेंगे।